कॉलेज लाइफ एक खाली पेज की तरह शुरू होती है। नया शहर, नए चेहरे, जेब में सपने। लेकिन कॉलेज कभी सीधा नहीं चलता। मुझे वह दिन याद है जब मैं उससे मिला था। कैंटीन में भीड़ थी, बाहर बारिश के बादल छाए हुए थे। बारिश की पहली बूंदें खिड़की से टकराईं और हमारी आंखें मिलीं। बस एक पल की नजर, लेकिन कुछ बदल गया। बस ऐसे ही शुरू हुआ, दो अजनबी, एक बारिश वाली दोपहर और एक छोटा सा शब्द। कभी कभी सबसे इम्पोर्टेंट चैप्टर चुपचाप शुरू होते हैं, और इस तरह बारिश के साथ हमारी कहानी शुरू हुई। हमारी दोस्ती आसानी से बढ़ी। नोट्स शेयर करना, बेंच, सीक्रेट्स और सपने। हमें छोटी छोटी चीजों में सुकून मिलता था। लाइब्रेरी में हंसी, गार्डन में सूर्यास्त, लेक के पास आइसक्रीम। उसे पीला रंग पसंद था, छिपकलियों से डर लगता था, घूमने का सपना देखती थी। मैंने लिखने के अपने सीक्रेट लव के बारे में बताया। उसके साथ मुझे लगता था कि मुझे कोई समझता है। प्यार पटाखों के साथ नहीं आया, वह चुपचाप आया, हमारी दोस्ती में बस गया। एक शाम जब सूरज ढल रहा था और वह अपने बचपन के बारे में बता रही थी, तब मुझे एहसास हुआ कि मैं उससे प्यार करता हूँ। मैंने कबूल किया, नर्वस और ईमानदार होकर। मुझे लगता है कि मुझे तुमसे प्यार है। वह आंसुओं से मुस्कुराई। मुझे भी लगता है कि मुझे तुमसे प्यार है। तारों से भरे आसमान के नीचे हमने एक दूसरे से हमेशा साथ रहने का वादा किया। हम यंग थे, नादान थे और मानते थे कि हमारा प्यार किसी भी चीज को जीत सकता है। हमारा रिश्ता बड़े बड़े जेस्चर्स पर नहीं बना था, बल्कि रोजमर्रा के पलों के जादू पर बना था। कॉलेज में प्यार अनंत लगता है, जैसे कुछ भी उसे तोड़ नहीं सकता। कुछ समय तक हमें लगा कि यह सच है। हमने एक फ्यूचर प्लान किया, एक ही शहर में जॉब्स, एक बगीचे वाला घर जिसमें झूले हों, हंसी और प्यार। लेकिन कॉलेज के बाद हकीकत सामने आई। अलग अलग वैल्यूज वाले परिवार, एक्सपेक्टेशंस और अनकहा शब्द, कास्ट। दूरी हमारी दुश्मन बन गई। मैं काम के लिए दूर चला गया, वह अपने पिता की देखभाल के लिए वहीं रही। हमने इसे चलाने का वादा किया, लेकिन फोन कॉल और टेक्स्ट बढ़ती दूरी को पाट नहीं पाए। गर्माहट कम हो गई, उसकी जगह रूटीन और खामोशी ने ले ली। गलतफहमियां बढ़ीं, फैमिली प्रेशर बढ़ा और हम थक गए, एक दूसरे से नहीं बल्कि परिस्थितियों से लड़ते लड़ते। हमारा सपना बिखर गया, किसी धमाके से नहीं बल्कि धीरे धीरे, दर्दनाक तरीके से। प्यार अभी भी वहीं था, निराशा और लाचारी के नीचे दबा हुआ। कभी कभी प्यार काफी नहीं होता। हमारी कहानी, जो कभी उम्मीदों से भरी थी, एक अनलिखा चैप्टर बन गई। हमने तब तक साथ निभाया जब तक हम निभा सकते थे, लेकिन दुनिया बहुत भारी थी। आखिर में हमारा हमेशा के लिए चुपचाप खिसक गया। कुछ कहानियां अलविदा के साथ नहीं बल्कि खामोशी के साथ खत्म होती हैं। हमारी आखिरी बातचीत कोई लड़ाई नहीं थी, बस खामोश एक्सेप्टेंस थी। शायद ये होना ही नहीं था, उसने कहा। उसकी आवाज टूट रही थी। मेरे पास कोई शब्द नहीं बचे थे, बस एक भारी खामोशी थी। हमने फोन रख दिया, कोई अलविदा नहीं। दिन खालीपन में घुल गए। हर चीज मुझे उसकी याद दिलाती थी। उसकी छोड़ी हुई खामोशी कानों को बहरा कर रही थी, एक खालीपन जिसे मैं भर नहीं सकता था। मैंने उसकी तस्वीरें छिपा कर रखी, छोड़ नहीं पा रहा था। साल बीत गए, दर्द कम हुआ, लेकिन कसक बनी रही। कभी कभी मुझे हैरानी होती है कि वह कहाँ है, क्या वह खुश है, क्या उसे याद है। हमारी कहानी अधूरी रह गई, एक किताब जिसका आखिरी चैप्टर गायब है। कोई क्लोजर नहीं है, बस यादें हैं जो खजाना भी हैं और बोझ भी। कुछ प्यार आपको कभी नहीं छोड़ते, वे शांत पलों में गूंजते हैं। हमारी खामोशी ने शब्दों से ज्यादा कहा। वे कहते हैं कि समय सारे जख्म भर देता है, लेकिन कुछ निशान बन जाते हैं, कभी जिए गए प्यार की यादें। मेरा कॉलेज का प्यार ऐसा ही एक निशान है, असफलता का निशान नहीं, बल्कि इस बात का सबूत कि मैंने बहुत गहराई से और सच्चे दिल से प्यार किया। उस प्यार ने मुझे बदल दिया, मुझे वल्नरेबिलिटी, खुशी और खोने का दर्द सिखाया। इसने मुझे और ज्यादा एम्पैथेटिक, स्ट्रॉन्ग और ज्यादा कंपैशनेट बनाया। हमारी कहानी भले ही अधूरी हो, लेकिन इसने मुझे आकार दिया। कॉलेज का प्यार एक खास जादू है, इंटेंस, प्योर और अनफॉरगेटेबल। भले ही वह खत्म हो जाए, जादू यादों और सीखों में बना रहता है। यह एक ऐसा प्यार है जो आपको खुद से मिलवाता है।
इसके लिए मैं आभारी हूँ। हमारी कहानी अधूरी हो सकती है, लेकिन उसकी गूंज मेरे दिल में हमेशा रहेगी।